गुड मॉर्निंग, आई एम सीमा गुप्ता फ्रॉम डॉक्टर सुदामा प्रसाद कन्या इंटर कॉलेज शाहजहांपुर. ड्यू टू कोविड-19 क्राइसिस वी वर नॉट एबल टू स्टार्ट आवर सेशन 2020-21 नॉर्मली एज द सिक्योरिटी एंड एजुकेशन ऑफ आवर चिल्ड्रेन इज ऑन टॉप मोस्ट प्रायोरिटी. सो वी वर गाइडेड बाय यूपी गवर्नमेंट एंड सब्सिक्वेंटली DM Shahjahanpur, DIS Shahjahanpur, and our principal, Dr. Rakhi Mishra, to take online classes. So, today I am taking the second lesson of economics, Sectors of Indian Economy, class 10th. So, children, we are starting the lesson, Sectors of Indian Economy. See, children, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ आर दोज एक्टिविटीज़ बाई विच वी अर्न मनी. सीधी सीधी बात है, जिससे हम पैसा कमाते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, योर मदर कुक्स फूड एट होम बट डजंट चार्ज यू एनी थिंग, वाइल इफ़ यू ऑर्डर अ टिफिन फॉर योर लंच, द मैन हु विल ब्रिंग टिफिन विल चार्ज यू मनी. सो मदर इज़ नॉट डूइंग एन इकोनॉमिक एक्टिविटी, वाइल द पर्सन हु इज bringing tiffin is doing an economic activity. So all the activities which are done to earn money are economic activities. We classify in this lesson, on this page, rather on this page, you can see different economic activities. Help. See, on this page you can see different economic activities like brick making, a courier service, a man who has brought courier, a coolie, and farming. These are all economic activities. Some come in primary sector, some in secondary sector, and some in tertiary sector. Basically, economic activities are classified very broadly according to their attributes into three. First is primary, secondary and tertiary activities. The second is organized and unorganized sector. And the third is public and private sector. So we are going to take the first category today, primary, secondary and tertiary sector today. You can see the things which come under primary sector. Basically, it is also called the agriculture sector. All the things which are related, directly related to our natural resources, like dairy, farming, beekeeping, growing trees, forestry, animal husbandry, all come in the primary sector. Secondary sector is that sector when the primary products, the products which are grown in the primary sector, go to the industries for further processing or aage change hone ke liye, for conversion into final goods, like sugar cane is changed into sugar in the mill, or wood is changed into a chair or a table by a carpenter. While there is a third sector, the tertiary sector, which helps both primary and the secondary sector, like our transportation, banking, shopkeepers, and some other services like doctors, lawyers, shopkeepers, all come under tertiary sector. Let us look at all the sectors in detail. Well, there are many activities that are undertaken directly using natural resources. Take for example, cultivation of cotton, that is farming, or growing sugarcane. For the growth of cotton plant, we depend mainly but not entirely on the natural factors like rainfall, sunshine, climate. The product of this activity, cotton, is a natural product. Similarly, in the case of activity like dairy, we are dependent on the biological process of animals एंड अवेलेबिलिटी ऑफ फॉर्डर. फॉर्डर मतलब जो चारा होता है हमारे जानवरों का. द प्रोडक्ट हियर
मिल्क इज अ नेचुरल प्रोडक्ट। जब इसी नेचुरल प्रोडक्ट को हम अमूल कोऑपरेटिव डेयरी जैसे बड़े प्लांट में भेज देते हैं फॉर मेकिंग बटर और घी और प्रोसेसिंग मिल्क फर्दर, देन इट कम्स अंडर सेकेंडरी सेक्टर। एंड लुक चिल्ड्रन, ऑल द थ्री सेक्टर्स दे आर इंटरडिपेंडेंट। लाइक अ फार्मर ग्रोज शुगर केन इन द फील्ड, द शुगर केन इज टेकन टू द शुगर मिल विद द हेल्प ऑफ ट्रक्स और मिनी ट्रक्स और ट्रैक्टर ट्रॉलीज। द ट्रांसपोर्टेशन कम्स इन द टर्शियरी सेक्टर, वाइल द शुगर मिल वेयर शुगर केन इज ट्रांसफॉर्म्ड इनटू शुगर कम्स इन द सेकेंडरी सेक्टर। सो द प्राइमरी सेक्टर इज ऑल्सो कॉल्ड द एग्रीकल्चरल सेक्टर। द सेकेंडरी सेक्टर फॉर एग्जाम्पल मैन्युफैक्चरिंग ऑफ गुड्स फ्रॉम कॉटन फाइबर टू इंटू क्लॉथ और फ्रॉम शुगर केन टू गुड और मेकिंग ब्रिक्स फ्रॉम अर्थ एंड देन दीज ब्रिक्स आर यूज्ड इन बिल्डिंग हाउसेस एंड बिल्डिंग्स। सो दिस सेक्टर इज द इंडस्ट्रियल सेक्टर। आफ्टर प्राइमरी एंड सेकेंडरी सेक्टर द थर्ड कैटेगरी ऑफ एक्टिविटीज दैट फॉल आर टर्शरी सेक्टर एंड इट इज डिफरेंट फ्रॉम द अदर टू। दीज एक्टिविटीज दैट हेल्प इन डेवलपमेंट ऑफ प्राइमरी एंड सेकेंडरी सेक्टर्स आर कॉल्ड द टर्शरी एक्टिविटीज। दीज एक्टिविटीज देमसेल्व्स डू नॉट प्रोड्यूस अ गुड बट दे आर एन एड और सपोर्ट फॉर द प्रोडक्शन प्रोसेस। फॉर एग्जाम्पल गुड्स दैट आर प्रोड्यूस्ड इन प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर वुड नीड टू बी ट्रांसपोर्टेड बाई ट्रक्स एंड ट्रेन्स एंड देन सोल्ड इन द होलसेल एंड देन रिटेल मार्केट्स शॉप्स। एट टाइम्स इट मे बी नेसेसरी टू स्टोर दीज इन द कोल्ड स्टोरेज, सो ऑल दीज इन द गोडाउन्स और द कोल्ड स्टोरेजेस। वी मे ऑल्सो नीड टू टॉक ऑन टेलीफोन और सेंड लेटर्स फॉर कम्युनिकेशन और बोरो मनी फ्रॉम द बैंक्स। सो ट्रांसपोर्ट, स्टोरेज, कम्युनिकेशन, बैंकिंग, ट्रेड एक्टिविटीज आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ टर्शियरी एक्टिविटीज। दिस सेक्टर इज ऑल्सो कॉल्ड सर्विस सेक्टर। नाउ सम सर्विसेज अपार्ट फ्रॉम दीज ऑल्सो फॉल इन द टर्शियरी एक्टिविटीज लाइक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इंटरनेट कैफे, ATM booths, call centers, software companies, etc., which have become very important these days. Next topic is, how do we count various goods and services and know the total production in each sector? कि हर सेक्टर में कितना प्रोडक्शन हुआ। देखो जब इकोनॉमिक्स की बात हो रही है तो हमारे देश की इकोनॉमी कि हमारा देश कैसे डेवलप हो रहा है, कौन सी फील्ड में कितना प्रोडक्शन हो रहा है, हमारा देश कहाँ पहुँच रहा है। सी इंडिया इज़ अ डेवलपिंग कंट्री एंड वी नीड टू मेक इट अ डेवलप्ड कंट्री। हमको इसको एक डेवलप्ड कंट्री बनाना है, सो वी शुड कीप मैनी थिंग्स इन माइंड। सो वी विल स्टडी दिस टॉपिक। विथ सो मैनी थाउजेंड गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड यू माइट थिंक दिस इज़ एन इम्पॉसिबल टास्क कि हम टोटल प्रोडक्शन ईच सेक्टर में कैसे काउंट करें। But you know, it can be calculated very easily. To get around this problem, economists suggest that value of goods and services should be used rather than adding up the actual numbers. Jaise, for example, 10,000 kgs of wheat is sold at 8 kgs per kg, rupees 8 per kg. The value of wheat will be 80,000. The value of 5,000 coconuts at rupees 10 coconut will be 50,000. Similarly, value of goods and services in the three sectors are calculated and then added up. Remember, there is one precaution one has to take. Not every good or service that is produced or sold needs to be counted. Har goods or services ko count nahi karna hai. We have to only count the final goods,
final goods and services. Take for instance, a farmer who sells wheat to a flour mill. एक फार्मर जो अपनी वीट आटा चक्की को आटा मिल को देता है, वो कितने में देता है? ₹8 पर केजी. मिल ग्राइंड्स द वीट, वहाँ पे वो आटा बनती है वीट, और फिर वो आटा जो है बिस्किट कंपनी खरीदती है ₹10 पर केजी पे. द बिस्किट कंपनी यूजेस दिस फ्लावर, वो इस आटे को यूज़ करती है, और फिर शुगर ऑयल ये सब चीज़ें मिलाकर 4 packets, बहुत से पैकेट्स बिस्किट के खरीदती है. वी आर टेकिंग एन एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल, 4 packets ऑफ बिस्किट वो बेचती है टू द कंज्यूमर्स एट ₹60, ₹15 पर पैकेट. बिस्किट्स आर द फाइनल गुड्स, दैट इज गुड्स दैट रीच द कंज्यूमर्स. सो ओनली फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज आर काउंटेड. शुरू से लेकर एंड तक हर प्रोडक्ट को हम लोग काउंट नहीं करेंगे. ओनली फाइनल गुड्स आर काउंटेड. वाई ओनली फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज आर काउंटेड? इन कॉन्ट्रास्ट टू फाइनल गुड्स, गुड्स सच एज वीट एंड वीट फ्लावर इन दिस एग्जाम्पल आर इंटरमीडिएट गुड्स. इंटरमीडिएट गुड्स आर यूज अप इन प्रोड्यूसिंग फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज. द वैल्यू ऑफ फाइनल गुड्स ऑलरेडी इंक्लूड्स द वैल्यू ऑफ ऑल इंटरमीडिएट गुड्स दैट आर यूज इन मेकिंग फाइनल गुड. हेंस द वैल्यू ऑफ ₹60 फॉर बिस्किट्स दैट इज फाइनल गुड ऑलरेडी इंक्लूड्स इन द वैल्यू ऑफ फ्लावर. वैल्यू ऑफ ऑल द इंटरमीडिएट गुड्स शुड नॉट बी इंक्लूडेड. टू काउंट द वैल्यू ऑफ फ्लावर एंड वीट सेपरेटली इज देयरफॉर नॉट करेक्ट. देन वी वुड बी काउंटिंग द वैल्यू ऑफ सेम थिंग्स अ नंबर ऑफ टाइम्स ओवर एंड ओवर अगेन. सो we have to learn this sentence. The value of final goods and services produced in each sector during a particular year provides the total production of the sector for that year and the sum of production in the three sectors. Sum of production in the three sectors gives us what is called gross domestic product or the GDP. इन इंडिया द मैमॉथ टास्क, मतलब ये बहुत बड़ा टास्क ऑफ कैलकुलेटिंग GDP, ये किसका है? आपको पता है, इट इज़ टेकन बाय अवर सेंट्रल गवर्नमेंट मिनिस्ट्री. दिस मिनिस्ट्री विद द हेल्प ऑफ वेरियस गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स ऑफ ऑल द इंडियन स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज कलेक्ट्स इंफॉर्मेशन रिलेटिंग टू द टोटल वॉल्यूम ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज एंड देयर प्राइसेस एंड देन एस्टिमेट्स द GDP. अब बच्चों, recently we have seen historical change in the sectors. सबसे पहले हमारे यहाँ primary sector बहुत ज़्यादा था, बहुत बड़ा था हमारे यहाँ primary sector. क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादा करके किसान हैं, हमारे यहाँ खेती होती है. लेकिन समय के साथ पिछले 100 सालों में क्या देखा गया कि secondary sector बढ़ता जा रहा है और tertiary sector भी बढ़ता जा रहा है. क्यों? क्योंकि हमने क्या देखा कि हमारे जो किसान हैं वो मेहनत तो बहुत करते हैं, दे आर वर्किंग टायरलेसली इन देयर फील्ड्स, पर उतना प्रोड्यूस नहीं हो पाता है जितना हमें सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर में GDP होता है. नाउ लुक एट दिस ग्राफ. 1970 और 71 में अगर हम देखें तो टर्शरी सेक्टर सेकेंडरी और प्राइमरी ऑलमोस्ट बराबर पे थे. लेकिन 2010 में और 11 में क्या देखा गया कि तीनों सेक्टर्स बढ़े हैं GDP के मामले में, है ना? जैसे जो प्राइमरी सेक्टर है वो भी काफ़ी बढ़ा है, लेकिन सेकेंडरी सेक्टर उससे भी ज़्यादा, और टर्शरी सेक्टर 4 गुना बढ़ गया है. So we have seen rising importance of tertiary sector in production over the 40 years. Over the 40 years between 1970-71 and 2010-11, while production in all the three sectors has increased, तीनों sectors में production बढ़ा है, it has increased the most in the tertiary sector. ऐसा क्यों है? Why is tertiary sector becoming so important in India? बहुत से रीजंस हो सकते हैं,
पहला रीज़न क्या है? इन एनी कंट्री सर्विसेज लाइक हॉस्पिटल्स, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, पोस्ट एंड टेलीग्राफ सर्विसेज, पुलिस स्टेशंस, विलेज एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशल्स, कोर्ट्स, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस, डिफेंस, ट्रांसपोर्ट, बैंक, इंश्योरेंस कंपनीज, ये सभी चाहिए होती हैं। दीज आर कंसिडर्ड द बेसिक सर्विसेज। इन अ डेवलपिंग कंट्री द गवर्नमेंट हैज़ टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर द प्रोविजन ऑफ दीज सर्विसेज। दूसरा क्या है? द डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्री। जब एग्रीकल्चर बढ़ेगा और हमारी इंडस्ट्री भी बढ़ेगी, मतलब प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर जब बढ़ेगा, टर्शरी सेक्टर अपने आप बढ़ जाएगा। सिंपल सी बात है। नेक्स्ट, जैसे ट्रांसपोर्ट, ट्रेड, स्टोरेज एंड और इसी तरह बहुत कुछ। द ग्रेटर द डेवलपमेंट ऑफ प्राइमरी एंड सेकेंडरी सेक्टर, मोर वुड बी द डिमांड ऑफ सच सर्विसेज। थर्ड, हम क्या कह सकते हैं कि अब इनकम लेवल्स लोगों की बढ़ने लगी हैं। अगर हम पिछले 20 सालों में देखें तो लोगों की इनकम बहुत तेज़ी से बढ़ी है। क्यों? क्योंकि हमारे देश में जो हायर एजुकेशन है, पेरेंट्स आजकल बच्चों को हायर, उनमें इतनी जागृति आ गई है कि वो अपने बच्चों को हायर एजुकेशन दे सकते हैं, चाहे लड़कियां हों चाहे लड़के हों। ये हमारे गवर्नमेंट के एफर्ट से ये आज नतीजा निकला है कि हमारा एजुकेशन सेक्टर बहुत तेज़ी से बढ़ा है। जब एजुकेशन सेक्टर बहुत तेज़ी से बढ़ा है, गर्ल्स एंड बॉयज़ बोथ आफ्टर पासिंग 12th वो हायर एजुकेशन के लिए, चाहे अपने स्टेट में या दूसरे स्टेट्स में, हायर एजुकेशन लेने के लिए जाते हैं एंड दे कम आउट टू बिकम डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, MBA, दे डू MBA, बिजनेस टाइकून्स। सो टर्शियरी सेक्टर जो है बहुत तेज़ी से बढ़ा है हमारे यहाँ, और दे आर अर्निंग मनी। जब हमारे बच्चे बहुत अच्छे से पैसा अर्न कर रहे हैं, दे आर ऑल्सो पेइंग इनकम टैक्स। जब इन और जब वो पे अर्न करते हैं तो वो खर्च भी करते हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल, दे समटाइम्स गो फॉर आउटिंग, हफ्ते में एक बार वो बाहर भी खाना खाने जाते हैं। दे कैन अफोर्ड प्राइवेट हॉस्पिटल्स, दे कैन अफोर्ड टू गो फॉर साइट सीइंग जैसे टूरिज्म वगैरह के लिए, दे कैन अफोर्ड गुड स्कूल्स, है ना। तो ये सभी चीज़ें हमारे इनकम लेवल से डायरेक्टली जुड़ी हैं। फोर्थ रीज़न क्या हो सकता है कि ओवर द पास्ट डिकेड। बच्चों, व्हाट डू यू मीन बाय डिकेड? 10 ईयर्स, पास्ट 10 ईयर्स में हमने बहुत सी नई सर्विसेज देखी, जैसे इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जो कि हमारे जीवन का अभिन्न अंग बन गए हैं। जैसे स्कूल्स में आप देखो, हर सेकेंड क्लास से थर्ड क्लास से बच्चों को कंप्यूटर एजुकेशन दी जाती है। यही तो आगे बढ़ के इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में चेंज हो जाता है। तो हर क्षेत्र में, इन एवरी सेक्टर, हम क्या देखेंगे कि बच्चों को कंप्यूटर की नॉलेज हो रही है और उनको ज़रूरी हो गया है सीखना। कहीं भी बच्चा कोई जॉब के लिए जाएगा तो वहाँ पे, चाहे वो कोई एक दुकानदार हो या कोई एजुकेशन सेंटर हो या स्कूल हो, उसको ये ज़रूर बताना पड़ता है कि ही नोज कंप्यूटर। तो उसको बेसिक नॉलेज तो कंप्यूटर की होनी ही चाहिए। नाउ चिल्ड्रेन, यू कैन सी योर ग्राफ, शेयर ऑफ सेक्टर्स इन एम्प्लॉयमेंट। आखिर कितने लोग एक सेक्टर में एम्प्लॉयड हैं? तो हम लोग देख सकते हैं 1970-71 में सबसे ज़्यादा 72% करीब हमारे लोग प्राइमरी सेक्टर से जुड़े हुए थे, है ना। और सेकेंडरी सेक्टर बहुत कम था, मैन्युफैक्चरिंग हमारे यहाँ थी ही नहीं। और थर्ड सेक्टर क्या था? है था टर्शरी सेक्टर, वो भी बहुत थोड़ा सा था, करीब 15%। लेकिन 2009 और 10 में क्या देखा गया कि प्राइमरी सेक्टर कम हो गया है और सेकेंडरी सेक्टर काफ़ी बढ़ गया है, करीब दुगना हो गया है, और टर्शरी सेक्टर भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है। चिल्ड्रन, हियर आई वुड लाइक टू टेल यू वन थिंग, कि अगर देश में सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर बढ़ेंगे तभी कंट्री डेवलपिंग से डेवलप्ड की ओर बढ़ेगा। फॉर एग्जाम्पल,
You can take a very basic example, like एक फार्मर है, उसके पास थोड़ी सी गाय भैंस भी है, तो वो फार्मिंग भी करता है और अपनी चार गाय भैंसों का दूध भी बेचता है, ठीक है। तो 1 लीटर दूध वो 50 रुपये में बेचता है, 50 रुपये पर लीटर, 50 रुपीज़ पर लीटर, ठीक है। लेकिन थोड़े दिनों में उसको आइडिया आ जाता है कि एक मक्खन निकालने की मशीन खरीद ली जाए, है ना। तो वो एक मक्खन निकालने की मशीन इंस्टॉल कर लेता है और घर में उसकी और भी जो फैमिली मेंबर्स हैं दे हेल्प हिम आउट, और वो कहते हैं कि हम दूध नहीं बेचेंगे क्योंकि उससे अर्निंग बहुत थोड़ी सी हो रही थी, और अब हम उसमें मक्खन निकालेंगे, मक्खन बेचेंगे या फिर हम घी बेचेंगे। तो अगर आज आप मक्खन बेचने जाएं तो 1 किलो कम से कम 400 रुपीज़ का बिकेगा, उसको वो थोड़ा मॉडिफाई करके बेचेगा ताकि उसका अच्छे रेट में बिके, और अगर घी बेचेगा तो 600 रुपीज़ पर केजी में बिकेगा। तो यू कैन सी वेरी क्लियरली कि अगर 1 किलो 1 लीटर दूध बेचेगा तो 50 रुपये में बिकेगा, लेकिन अगर 1 किलो मक्खन बेचेगा या 1 किलो घी बेचेगा तो वो काफ़ी ज़्यादा दामों में बिकेगा, जबकि उसकी थोड़ी मेहनत लगेगी उसमें, बट ही विल बी मोर प्रॉस्परस देन। तो हमको वी शुड अंडरस्टैंड कि प्राइमरी सेक्टर से सेकेंडरी या टर्शरी सेक्टर आर बेटर, येट हमारे बच्चे अगर पढ़े लिखेंगे और पढ़ लिख कर फार्मिंग करेंगे तो आई सपोज प्राइमरी सेक्टर भी इक्वली ग्रो करेगा और इक्वली एम्प्लॉयमेंट देगा, और उससे हमारा जीडीपी भी बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। जस्ट रिव्यू चिल्ड्रन, वी हैव कवर्ड द फर्स्ट टॉपिक, प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शरी सेक्टर्स, इट इज़ इनफ फॉर टुडे। कल हम लोग और भी इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स लेंगे, एंड रिमेंबर चिल्ड्रन दिस इज़ अ वेरी इम्पॉर्टेंट लेसन, क्यों, क्योंकि इसी लेसन में से इस बार यूपी बोर्ड में बहुत दो क्वेश्चन पेपर्स, आई हैव सीन टू क्वेश्चन पेपर्स, और दोनों में से बहुत इम्पॉर्टेंट दो क्वेश्चन आए हैं, एक वेरी शॉर्ट और शॉर्ट का आया है एक, और दूसरे क्वेश्चन पेपर में एक शॉर्ट का आया है और लॉन्ग का आया है। द क्वेश्चन आर डिफाइन ऑर्गेनाइज सेक्टर ऑफ एम्प्लॉयमेंट, देन वॉट इज सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट, ये इसी लेसन में है, वॉट आर द 3 main types ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, ये यही टॉपिक है जो अभी हम लोगों ने पढ़ा, वॉट आर द 3 main types ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, ये 3 marks के क्वेश्चन में आया है। सो चिल्ड्रेन फॉर टुडे दैट्स ऑल, एंड टुमारो विल कवर सम इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स लाइक हाउ टू क्रिएट मोर एम्प्लॉयमेंट, कि हम अपने अर्बन और रूरल सेक्टर्स में, रूरल एरियाज़ में और ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट कैसे क्रिएट करें। सो थैंक यू फॉर टुडे।